ਕਿਸੇ ਕਿੱਟੀ ਪਾਰਟੀ 'ਤੇ, ਕਿਸੇ ਕੈਫੇ 'ਤੇ, ਕਿਸੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਵਾਂ ਟਾਵਾਂ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਸੀ, ਬਾਹਰ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ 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 ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸੰਜੋਇਆ ਸੀ 2020 'ਚ, ਕਈ ਚਲੇ ਗਏ, ਕਈ ਰਹਿ ਗਏ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਈ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਚੇਂਜ ਇਜ਼ ਅ ਲਾਅ ਆਫ ਨੇਚਰ, ਬਦਲਾਵ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਨਿਯਮ ਹੈ। ਇਹ ਕਹਾਵਤਾਂ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਆਪਾਂ ਪੈਂਡਮਿਕ ਦੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ। 2019 ਵੱਲ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ 2019 ਕਿੰਨੀ ਚਹਿਲ ਪਹਿਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਹਰ ਬੰਨੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਪੈਂਡਮਿਕ ਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਵਰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿਤੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕੋਵਿਡ ਨਾਮ ਦਾ ਕੋਈ ਵਰਡ, ਕੋਈ ਬਲਾ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਖਾਬੋ ਖਿਆਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਸ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਕਿ ਵੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਕੁਦਰਤੀ ਆਫਤ ਆਏਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਏਗਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਸਜੇ ਸਜਾਏ ਰਹਿ ਗਏ। ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧੇਰੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਈ ਬਾਹਰ ਜਾਵਾਂਗਾ, 2022 ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਕੋਰਸ ਖਤਮ ਕਰਾਂਗਾ, ਸੈਟਲ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਸਾਰੇ ਸੁਪਨੇ ਧਰੇ ਧਰਾਏ ਰਹਿ ਗਏ। ਕਈ ਲੋਕ ਬਾਹਰੋਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ ਦਾ ਵਿਆਹ ਦੇਖਣ ਲਈ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਕੰਮ 'ਚ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਗਮ ਦੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਵਿਆਹ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਆਇਆ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮਕਸਦ ਲਈ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਤੋਂ ਵੀ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆਏ। ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੋਚਿਆ ਜਦੋਂ ਉੱਥੋਂ ਜਹਾਜ਼ ਚੜ੍ਹ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਵੀ ਹੁਣ ਵਾਪਸੀ ਔਖੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਜਾਂ ਵਾਪਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆ ਵੀ ਪਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੋਚਿਆ, ਬਟ ਇਟ ਹੈਪਨਡ। ਔਰ ਇਸ ਆਫਤ ਨੇ, ਇਸ ਕੋਵਿਡ-19 ਨਾਮ ਦੀ ਆਫਤ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਹਿੱਟ ਕੀਤਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਬਦਲ ਕੇ ਰੱਖਤਾ। ਕੈਨੇਡਾ ਬਾਰੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਸਪਲਾਈ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ, 2020 ਕਾਨੂੰਨ ਇੱਕ ਆਇਆ ਜੂਨ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਔਨਲਾਈਨ ਆਪਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵੀਜ਼ਾ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ 2 ਸਟੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਤਾ। ਕਿ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਅਸੀਂ 2 ਸਟੈਪ ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਰੂਵਲ ਅਸੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ AIP ਆਏਗਾ, ਅਪਰੂਵਲ ਇਨ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਔਨਲਾਈਨ ਕੋਰਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓਗੇ। ਦੈਨ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਡੀਕਲ ਲਵਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਲਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਾਈਨਲ ਅਪਰੂਵਲ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਚੇਂਜ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਔਨਲਾਈਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਔਰ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਔਨਲਾਈਨ ਕੋਰਸਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਵੀ ਕੀਤੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸੰਜੋਇਆ ਸੀ 2020 'ਚ, ਕਈ ਚਲੇ ਗਏ, ਕਈ ਰਹਿ ਗਏ। ਆਇਲਸ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਗਈ, ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਆਇਲਸ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦਿੱਤਾ। 2021 'ਚ ਫਾਈਲ ਲਗਾਈ। ਇੱਕ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, 15 ਮਈ 2021 ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਪਣੀਆਂ ਫਾਲ ਇਨਟੇਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਸਪਟੈਂਬਰ ਇਨਟੇਕ, ਕਿ ਫਾਲ ਇਨਟੇਕ ਵਾਸਤੇ ਫਾਈਲਾਂ ਲਗਾਓਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਗਸਤ ਅਰਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸੀਜਨ ਦੇ ਦਾਂਗੇ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਫਾਈਲਾਂ ਦਰਜ ਕੀਤੀਆਂ। ਜੁਲਾਈ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਆਫਤ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਲਾਈਆਂ ਸੀ। ਹਰ ਬੰਨੇ ਹਾਹਾਕਾਰ ਮਚੀ ਕਿ ਹਰ ਬੰਨੇ ਇੱਕੋ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਵਰਡ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਪਏ, ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ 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 ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ। ਸਟੂਡੈਂਟ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਰਿਜੈਕਟ। 1 ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਲੈ ਕਰਕੇ 20-21 ਜੁਲਾਈ ਤੱਕ ਇਹ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਕਿ ਵੀਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ। 21 ਜੁਲਾਈ ਔਨਵਰਡਸ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਸਟੈਟਿਸਟਿਕਸ ਚੇਂਜ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ, ਵੀਜ਼ਾਸ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਰੁਕਦਾ ਐਂਡ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਈ। ਉਹ ਵੀ 2 ਕਿਸਮ ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਈ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਆਇਲਸ ਦਾ ਸਕੋਰ 1.5 ਮਡਿਊਲ ਸੀਗਾ, 6 ਇੰਚ ਨਹੀਂ ਸੀ, 2 'ਚੋਂ 5.5 ਨਾਲ ਫਾਈਲ ਲਗਾਈ ਸੀ, ਕੀ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਲ ਲਗਾਈ ਸੀਗੀ। ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ 'ਚ ਇਹ ਝਾਤੀ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਦੀ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਈ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਬਾਰੇ, ਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਇਨਕਮ ਤੁਹਾਡੀ ਸੈਕਿੰਡ ਈਅਰ ਦੀ ਫੀਸ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ।
ये बेसिक जिहड़ियां कॉमन चीज़ां हर एक प्रोफाइल जिहड़ी रिजेक्ट हुई देखने को मिली। मैं जब तो शुरुआत की सी कि चेंज इज़ द लॉ ऑफ नेचर, मार्च दे विच मैं वीडियो की सी, एक मार्च दे विच ये दस्या सी आने वाले समय च बदलाव देखने मिलेगा, बदलाव। एंड जिहड़ा स्टूडेंट अज अपने आप नूं अपग्रेड कर लेगा और एक्सैप्ट कर लेगा बदलाव नूं, वह स्टूडेंट अगे निकल जाएगा। एंड जिहड़ा स्टूडेंट बदलाव नूं एक्सैप्ट नहीं करेगा और अज भी ये बोलता रहेगा मेरे दोस्त का वीज़ा लगा एक मड्यूल च 5:30 बैठते, मेरा भी लग जाएगा। अज असी एडवरटीजमेंट्स की असी गल कर लीए, जदों कोई एडवरटीजमेंट असी देखते हाँ 5:30 बैंड दे नाल कैनेडा जाओ, 2 मड्यूल चो 5:30 बैंड ना कैनेडा जाओ, विदाउट आयल्स कैनेडा जाओ, कि वो लिखा कैनेडा जाओ या ये लिखा होंदा है 1 मड्यूल 5:30 बैंड ना अप्लाई करो, ये लिखा होंदा 2 मड्यूल 5:30 बैंड ना अप्लाई करो, विदाउट आयल्स अप्लाई करो। जदों साडियां अखां वो एडवरटीजमेंट देखदियां है कि 2 मड्यूल 5:30 बैंड ना अप्लाई करो या 1 मड्यूल 5:30 बैंड ना अप्लाई करो, तो सानू इदां लगता है वो देखते हैं कि वीज़ा लग जाएगा। असी किसी की पोस्ट देखते हैं कि मेरा 5:30 बैंड च वीज़ा आया, सानू इदां लगता मेरा भी आ जाएगा। वो अप्लाई करने एडवरटीजमेंट बोल रही है एंड साडा दिमाग ये कह रहा सानू इंस्ट्रक्शन मिल रही है ऑटोमैटिकली, क्योंकि ह्यूमन डिजाइन है ना, सानू इंस्ट्रक्शन मिल रही है कि वीज़ा लग जाएगा। बट असी बदलाव वाले बन्ने देखते भी नहीं पे, हुण उह बदलाव किदां आ रहा और क्यों आ रहा उहदे बारे थोड़ी जी गल करदे आ। गाइडलाइन कहिंदी है अप्लाई करन वास्ते 17 साल उम्र तो लै करके 80 साल तक जे तुहाडी उम्र है तुसीं अप्लाई कर सकदे हो, स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई कर सकदे हो, वीज़ा देण दी गल नहीं हो रही, अप्लाई कर सकदे हो। अज हर बंदा जिहदी उम्र 17 साल तो 80 साल है वो कैनेडा जाने लई स्टडी वीज़ा अप्लाई कर सकता है। वीज़ा मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो वीज़ा ऑफिसर का डिसीजन है। हुण बाहर जाके पढ़न की गल असी करिए, पैंडमिक की असी गल की कि सारी दुनिया हिला के रखती पैंडमिक ने, उत्थे कोई कॉलेजेस ने अपनियां सीटां नहीं वधा लिया, कॉलेजेस ने सीटां नहीं वधाईयां, सीटां उन्नियां ही हैं, कोर्सिस च इजाफा नहीं हो गया, वाधा नहीं हो गया, कोर्सिस उन्ने ही हैं। अपने आले दुआले देखो 2015 तो 2019 का एक समा सोचना और 2019 तो 2021 का समा भी सोचना और 2021 का समा सोचना, तुसी पहले किसे भोगते किसे आनंद कारज ते किसे किट्टी पार्टी ते किसे कैफे ते किसे रेस्टोरेंट दे विच किते भी जांदे सी तुहानूं टावां टावां गल सुनन नूं मिलदी सी, बाहर बाहर जाना। अज तुसी किते भी चल जाओ तुहाडे कन्नां च आवाज़ सुनन नूं मिल जाएगी, की आवाज़ां सुनन नूं मिल जाणगियां, कैनेडा आयल्स बैंड वीज़ा रिफ्यूज़ल, ये आवाज़ां सुनन नूं मिल जाणगियां कि कोई होर बंदे डिस्कस कर रहे कि जिहड़े साडी जिंदगी दे नाल उन्हां नाल कोई लेना देना नहीं, बट कोई ना कोई बंदा गल करदा सुन जाएगा। रोड दे उत्ते चलना शुरू करो, कोई ना कोई बंदा घरों निकल के किते भी जा रहे हो मिल जाएगा जिन्हें आयल्स पढ़न जा रहा और बैग मोढ़े ते पाया है। तुसी फेसबुक इंस्टाग्राम किते कुछ वैसे ही चाहे पोलिटिकल कोई खबर या कोई भी चीज़ लभन की कोशिश करो, या तुसी नॉर्मल सर्फिंग कर रहे हो, तुहानू बाहर जाण दी कोई ना कोई एडवरटीजमेंट या बाहर जाण बारे कोई ना कोई गल सुनन नूं जरूर मिल जाएगी। सो विच मीनस बाहर जाने की डिमांड वध चुकी है एंड स्टूडेंट वीज़ा सब तो सौखा एक जरिया है बाहर जाने का। पहले एक जमाने सिर्फ पिंडां दे विच हुंदा सी जरूरत या मजबूरी, फिर शहरां च आया फैशन बनया, अज चाहे पिंड है चाहे शहर है, चाहे अमीर है चाहे गरीब है, चाहे गवर्नमेंट इंप्लॉई है चाहे कितने प्राइवेट जॉब कर रहा है, हर बंदा 80-90% तक अपने बच्चों नूं बाहर भेज रहा पढ़न वास्ते वधेरे एजुकेशन वास्ते, या हर बच्चा आप भी पहली चॉइस बन गया इंटरनेशनल एजुकेशन। सो की बाहर जाने की डिमांड वधी विद इन स्टूडेंट, उन्हां सरकारां वल्लों नहीं विद इन स्टूडेंट्स। मैं स्टूडेंट्स नूं कहिंदे देखिया कि कोविड के दौरान कैनेडा गवर्नमेंट ने $2,000 स्टूडेंट्स नूं देते, यार उत्थे जाके पढ़ना चाहिए,
ऑस्ट्रेलिया दे बॉर्डर बंद है अज भी एज वी टॉक इन 2021 अगस्त सितंबर अज भी उत्थे बॉर्डर बंद है। जिहड़ा स्टूडेंट ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड तो आया सी इत्थे वापस नहीं जा पाया। जिहड़े स्टूडेंट ने ऑस्ट्रेलिया जाके पढ़ना सी अज बॉर्डर बंद है, वह कहिंदा मैं उत्थे जा नहीं सकदा। वह सारा स्टूडेंट कित्थे डाइवर्ट हो रहा है? कैनेडा। 2020 पास आउट स्टूडेंट अज 2021 कैनेडा जाने लिए अप्लाई कर रहा है। 2019 जिहड़ा स्टूडेंट रह गया सीगा जिन्हें मई 2020 वास्ते अप्लाई किया सी, AIP आ गया फिर भी अगे वीज़ा नहीं आया, वह भी अज क्यू च खड़ा। सो टेक्निकली बाहर जाने की डिमांड वध गई। जदों एप्लीकेशन दे वीज़ास नंबर ऑफ वीज़ास ते उन्ने ही रहे। एक बन्ने असी गल कर रहे हैं रिफ्यूजल रिफ्यूजल रिफ्यूजल, बट किन्ना दी रिफ्यूजल आई? रिफ्यूजल उस स्टूडेंट दी आई जिन्हां दे एक मड्यूल चो 5.5 बैंड सीगे। रिफ्यूजल उन्हां दी आई जिन्हां दी प्रीवियस इमीग्रेशन हिस्टरी सी, या फिर रिफ्यूजल उरी आई जिहदी कोर सिलेक्शन ठीक नहीं सी क्योंकि वह वीज़ा देने बैठे है रिफ्यूजल नहीं। एंड फिर भी जो एप्लीकेशन रिजेक्ट हुई है वो रिजेक्ट इस करके हुई क्योंकि वीज़ा ऑफिसर यह भी देखता है कि ये जरा पैसा लगा के साड़ी कंट्री पढ़न ली जा रहा है कि इनू वैल्यू फॉर मनी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। बट असी उन्हों देखते नहीं, असी उन्हों एप्रीशिएट भी नहीं करते। साडे लिए रिफ्यूजल साड़ी जिंदगी खत्म हो जाती है। सो अज जाने वाले की नंबर ऑफ एप्लीकेशन वधन करके कोटा तो उन्ना ही है। वह तो नहीं सरकार ने कहता कि असी 10 गुना स्टूडेंट लवेंगे। कॉलेजिस ने यह तो नहीं कहता कि साड़ी कपैसिटी 100 बच्चे की सी या 1000 की सी, असी 10,000 पढ़ावे। वह तो उन्ने ही है। सो दैट मीनस जिहड़ी परफेक्ट एप्लीकेशन है वह ही चक्की जा रही है, जिन्हों एक आम लैंग्वेज कह दीदा कि भी बेस्ट एप्लीकेशन है वह चक्की जा रही है। हुण बेस्ट एप्लीकेशन किद्दां बनेगी? असी बेसिक रिक्वायरमेंट की गल कर रहे हैं। 2 बेसिक रिक्वायरमेंट है, एक IELTS 6 बैंड ईच, दूसरी है कि जो कोर्स तुसी इत्थे कीता है, जो सब्जेक्ट्स तुसी अपने इत्थे ग्रेजुएशन या 12th विच पढ़े है और तो नैक्सट लैवल कोई स्पैशलाइजेशन उत्थे करन लई जा रहे हो, जिन्हों असी कहिंदे आ कोर्स रेलेवेंसी। जे तुहाडी कोर्स रेलेवेंसी है IELTS 6 बैंड ईच एंड कोर्स रेलेवेंसी, इस तो अगलियां रिक्वायरमेंट की तो गल ही नहीं करते। बट साडे कोल जदों रिफ्यूजल आती है की हुंदा? जिंदगी खत्म हो गई। मेरी किस्मत ही माड़ी सी, मेरा कंसल्टेंट ही शायद माड़ा सी, कुछ भी हो सकता, बट किस्मत नहीं माड़ी हो सकती। ये देखने की जरूरत है कि कमी कित्थे रहेगी। जदों ये चीज़ लभोगे कि कमी कित्थे रहेगी, वट इज मिसिंग, कि एप्लीकेशन च मेरे घाट सीगी, मेरा एजेंडा क्लियर है, मेरा फोकस क्लियर है कि मैं कैनेडा जाके पढ़ना है, कमी कित्थे रहेगी, मैं वो कमी पूरी करांगा और एप्लीकेशन दोबारा रीलॉन्च करांगा और मैनू भी सक्सैस मिलेगा। असी जो सोचते हैं साडे नाल उही हुंदा है। असी जाके अरदास की करते हैं कि मेरे नाल ए ना होवे, ना तो उस मालक नू सुनदी नहीं पई। और जे असी इनू इस तरीके देखा क्योंकि वो साडे मन दा डर बोल रहा है, और जे असी आप कॉन्फिडेंट हाँ कि मेरे एप्लीकेशन च कमी नहीं है, एप्लीकेशन अप्लाई करते हैं सक्सैस मिलेगा। अपने माइंड नू इंस्ट्रक्शन दे दो कि कुछ नहीं बदलिया, कुछ गलत नहीं होया, मैनू एप्लीकेशन जो मेरी रिजेक्ट हुई है इट्स नॉट एंड ऑफ माई लाइफ, खत्म नहीं होगी मेरी जिंदगी। ये एप्लीकेशन आज मेरी रिजेक्ट हुई है किसी वजह नाल हुई है, मैनू ये देखना है मेरे तो गलती की हुई, कि मेरी कोर्स सिलेक्शन मेरे IELTS 6 ईच है या नहीं है, है फिर भी एप्लीकेशन रिजेक्ट हुई है, कि मेरी पहले भी रिफ्यूजल सी, मेरी पहले रिफ्यूजल नहीं, मेरी पहली बार रिफ्यूजल है, मेरे जिहड़े मैं कोर्स करन लई चलिया कि वह रेलेवेंट है मेरी प्रीवियस स्टडीज ना, तिना चो एक कमी लभ ही जाऊगी। एंड जो भी मिसिंग पार्ट है उन्हें एक्सैप्ट करके, उन्हें फाइंड आउट करके दोबारा एप्लीकेशन रीलॉन्च करो, तो आपको दोबारा सक्सैस मिलेगा। अपने माइंड नू इंस्ट्रक्शन दियो कि तुसी कुछ गलत नहीं किया, तुसी कुछ माड़ा नहीं किया, तो तुहाडे नाल भी माड़ा नहीं हो सकता। अपनी नीत साफ रखो, अपनी इंटेंशंस क्लीयर रखो, तुहानू सक्सैस जरूर मिलेगा। हाँ, असी शॉर्टकट अपनाने की कोशिश कर रहे हैं, सानू पता है कि भी IELTS नहीं हो पा रही, असी एजेंट लभ रहे हैं कि इस मेरी प्रोफाइल के उत्ते ही मेरा कोई केस ले ले, मैं बेसिक रिक्वायरमेंट मीट नहीं कर रहा और मैनू कोई बंदा मिल जाए कि जरा हाँ भर दे, माफ़ी चाहना।
एक एजेंट भी जिहड़ा सिखदा है ना वह वीज़ा ऑफिसर तो ही सीखता कि किस तरीके ना किरी एप्लीकेशन नूं वीज़ा दे रहा और किरी एप्लीकेशन नूं रिजेक्ट कर रहा है। असी उस कंसल्टेंट नूं कहने कि देखो कोई जुगाड़ लग जाए, जुगाड़ नहीं, जुगाड़ नहीं, क्योंकि ये तुहाडी जिंदगी का सवाल है और तुसी उत्थे जाके कामयाब होण दी गल करते पे हो। और जुगाड़ दे सिर ते कहिंदे आ गंद दे ढेर दे उत्ते ताजमहल नहीं खड़े हो सकदे, फाउंडेशन स्ट्रोंग होनी चाहीदी है। एंड ये दो बेसिक रिक्वायरमेंट तुहाडी फाउंडेशन है। सो जिहड़े अज बैठे हुए है कि मेरी किस्मत खराब सी, मैं दोबारा आयल्स नहीं कर सका, खड़े हो करके दोबारा अपनी आयल्स दिओ, कितने तुहाडी किस्मत नहीं माड़ी। जेकर बाकी लोगों को सक्सैस मिल सकता तो तुहानू भी सक्सैस मिल सकता, सिर्फ डट के खड़े होकर फेस करन दी लोड़ है। एंड चेंज नू एक्सैप्ट करन दी लोड़ है। चेंज नू एक्सैप्ट कर लिया जां इहनू हवा बना लो ते अनको गया आई एम रेडी तुहानू भी सक्सैस मिलेगा। इस वीडियो बारे अपनी राय कॉमेंट सैक्शन विच सानू दसो अते अपने मित्रां नाल इह वीडियो शेयर करना ना भुल्यो।